अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, ई टाइम मैं तो आपको अपडेट देना पिया जलालपुर बाईपास दी उठा कर बांध को फुल मजबूत किया वेना पे और करेन लग चुकी है, देख सकते वे। और ये जी करेन लगी खड़ी है बांध को मजबूत करेंदे पैन ये इतू नाल जी नुनारी बस्ती है वो बस्ती वाले चंदा रला के ये दो साकू दसास हुकूमत इन नाल कोई तावन नहीं कीता। हुकूमत ये मशीनरी है साफ सुथरा पंजाब वाले तावन किते साफ सुथरा पंजाब वाले ने तावन किते, लेकिन ये अपनी मदद आप तहत पैसा इकट्ठा करके ई बांध को अवाम मजबूत करनी पई। अवाम ही खुद ही बहुत दिलेर है, अवाम हौसला मंद है जलालपुर दी। इंशाल्लाह जिस टाइम अवाम साथ रल वने कोई काम अवाम करे वो हमेशा मजबूत होने और इंशाल्लाह ताला थी भी कुछ कहना जलालपुर को हौसले च रहो।